की हाल चाल ने दोस्तों, तुसी आम घरां दे विच सोचा होवेगा कि अज मक्की दी रोटी ते सरसों दा साग बन रहा है, पर की तुहानू पता है कि मक्की दी रोटी ते सरसों दा साग दा चलन कित्थों शुरू होया सीगा? बहुतियां नू पता होवेगा ते बहुतियां नू नहीं पता होवेगा, पर अज तुहानू उस दे नाल ही रिलेटेड एक कहानी दिखाण लैके आए हां, जिथे भोली नां तों मशहूर बेबे जिहड़ी है ओह 35 साल तों वी पुराना जिहड़ा है ਉਹ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਗ ਵੇਚਣ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੇ ਸਾਗ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਨਵਰਾਤੇ ਦੇ ਦਿਨ ਨੇ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਘੱਟ ਵਿਕਰੀ ਹੈ, ਪਰ ਜੇਕਰ ਵੈਸੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਨੀ ਭੀੜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗੀ ਕਿ ਖੜਨ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗੀ। ਤੇ ਇਹ 3 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਸਾਰਾ ਸਾਗ ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। 35 साल तो भी ज़्यादा हो गए ने इस जगह के उत्ते साग लगाते, इस थान के उत्ते ही साग लगाते रहे हैं लगातार। शुरुआत तो परिवारक मैंबर जिहड़े ने वो इस जगह के उत्ते काम करते रहे, पहला इन्हां दी माता जिहड़े ने वो काम करते रहे सीगे, ते उस तो बाद हुण ये आप जिहड़ा है वो इस जगह के उत्ते अपना साग जिहड़ा है वो बेचण दा काम करते ने। गलबात भी असीं जरूर करन दी कोशिश करांगे। मैम पहला तो तुहाडा बहुत बहुत स्वागत, शुक्रिया तुसीं समां दित्ता, ਤੁਹਾਡਾ ਸਮਾਂ ਕੀਮਤੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ, ਇਹ ਸਾਗ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਉਹ ਕੱਟ ਕੇ ਵੇਚਣ ਦਾ ਕੰਮ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ? 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ। ਮੇਰਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ। ਮੋਹ ਮਾਈ ਸਭ ਘਰ ਘਰ ਆਵੇ, ਸਭ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰੇ, ਸਭ ਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਗੱਪੇ ਦੇਵੇ। ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਸੀ, ਘਰ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਡੁਬਈ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਕੋਈ ਸਾਧਨ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਮੈਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ, ਕਿ ਬੇਟੇ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰੂੰਗੀ, ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਆ, ਤੇਰਾ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦਈਏ ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਮਾਤਾ ਕਰਾਉਣਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੱਸ ਸਹੁਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗੀ। ਮੇਰੇ ਸੱਸ ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਨੌਵਾਂ ਧੀਆਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਿਤੇ ਵੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਲੈ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਘਰੋਂ ਜਾਣ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਪਾਲਣੇ ਆ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਆ, ਮੈਂ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰੂੰਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਲਾਂਭਾ ਨਹੀਂ ਦਵਾਉਂਗੀ। ਨਾ ਬੇਟੇ ਕਦੀ ਸੱਸ ਸਹੁਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਨਾ ਕਦੀ ਪੇਕਿਆਂ ਨੂੰ, ਕਦੀ ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ, ਨਾ ਹੀ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਮੰਗਿਆ, ਨਾ ਦਵਾਈ ਲਈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ। ਬਸ ਆਪਣੇ 4 ਬੱਚੇ ਸੀ ਮੇਰੇ, ਪੜ੍ਹਾਏ ਲਿਖਾਏ, ਵਿਆਹੇ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ, ਬਸ ਸਭ ਠੀਕ ਠਾਕ ਆ। 30 ਸਾਲ ਅੱਜ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਅੱਛਾ ਮਾਤਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਕੌਣ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਇਸ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ? ਮੇਰੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਉਹ ਬੇਟੇ ਜਦੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਜ਼ਿਆਦੇ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਛੋਕ ਭਾਜੀ ਨੇ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਸੱਦ ਲਿਆ ਉਹਨੂੰ, ਕਿ ਤੇਰੀ ਮਾਤਾ ਬਹੁਤ ਬਿਮਾਰ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਆ ਕੇ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣ ਗਈ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੈਂਦੀ ਸੱਟੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਭੋਲਾ ਮੇਰੇ ਅੱਡੇ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਰੱਖੀ, ਅਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਸਾਗ ਵੇਚਦੀ ਆਈ ਇੱਦਾਂ ਤੂੰ ਸਾਗ ਵੇਚੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਪਾਲੀ, ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਰਿਜ਼ਕ ਰੋਟੀ ਦਊਗਾ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਫੁੱਲ ਕਿਰਪਾ ਆ। ਮੈਂ 1 ਕੁਇੰਟਲ ਸਾਗ ਲਿਆਉਂਦੀ, 2 ਕੁਇੰਟਲ ਲਿਆਉਂਦੀ, ਮੇਰਾ ਉਹਨੇ ਦਾ ਉਨਾ ਪਿਆ ਰਹਿੰਦਾ, ਪੈਸੇ ਫਿਰ ਵੀ ਮਾਲਕ ਪੂਰੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਮੈਂ ਗਾਹਕ ਆਪਣਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਖਾਸ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਗਾਹਕ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਆ, ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆ, ਮੇਰਾ ਜਲੰਧਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਆ, ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਹਾਜ਼ਰ ਜਲੰਧਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸਤੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਪੀੜ੍ਹੀ ਦਰ ਪੀੜ੍ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਤਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਰ ਬੱਚੇ ਵੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠਦੇ ਹੋ? ਬੱਚੇ ਬੇਟੇ ਦੋ ਮੇਰੇ ਮੋਗਾ ਸੀ, 2 ਬੱਚੇ ਆ, ਗੁੱਡੀ ਇੱਕ ਵਿਆਹੀ, ਉਹਦੇ 2 ਬੱਚੇ ਆ। ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਰਹਿ ਰਹੀ, ਉਹਦੇ ਆਦਮੀ ਨੇ ਧੋਖਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲਿਆ ਦੂਜਾ। ਆ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅਪੀਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਮੇਰੇ ਜਵਾਈ ਨੇ ਮੇਰੀ ਧੀ ਜੀਂਦਿਆਂ ਜਾਗਦਿਆਂ ਦੂਜਾ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲਿਆ, ਦੂਜੀ ਜਨਾਨੀ ਲੈ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਮੇਰਾ ਕੁੜਮ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛ ਗਿੱਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕੋਈ ਫੜਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ, ਸ਼ਰੇਆਮ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਜਵਾਈ ਨੇ। ਬਸ ਬੇਟੇ, ਉਹ ਬੇਟੀ ਮੇਰੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਹਿ ਰਹੀ ਆ, ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਮਰੀਜ਼ ਆ, ਧੜਕਣ ਵੱਧਦੀ ਆ, ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਦਵਾਈ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਕੌਣ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵੇ? ਬੇਟੇ ਮੇਰੇ ਪੇਕੇ ਵਿਚਾਰੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆ, ਗਰੀਬ ਸਾਥੀ ਆ, ਸਹੁਰੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਇੱਦਾਂ, ਸੱਸ ਸਹੁਰਾ ਮੇਰੇ ਚਲੇ ਗਏ ਆ, ਦੇਰ ਦਰਾਣੀ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਾਲੇ ਆ, ਅਤੇ ਕੌਣ ਦੇਖਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ? ਇਹ ਮੇਰਾ ਜਲੰਧਰ ਸ਼ਹਿਰ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖਦਾ, ਮੈਂ ਜਲੰਧਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਧੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਗਾਹਕ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਮੀਂਹ ਜਾਵੇ ਹਨੇਰੀ ਜਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਬੈਠੀ ਨੂੰ ਲੱਭ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਸਾਗ ਸਾਗ, ਬਸ ਆਹ ਸਾਗ ਆ, ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਜਲੰਧਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਸੁਗਾਤ ਆ, ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸੁਗਾਤ ਆ,
बाहरले मुल्कां च सारिआं बन्ने मक्की रोटी साग खाओ तंदुरुस्त रहो। साग खाण दे नाल बुखार उतरूगा, जिहड़े अजकल वायरस चल रहा बुखार वह उतरूगा, अपने शरीर के सैल पूरे होणगे, अपने अखां की निगाह सही होगी। हाँ जी असीं बाथू बुथू पा के दिंदे आ शुगर वालिआं वास्ते, बहुत वधिया सरों का साग मक्की की रोटी। हाँ जी पंजाब दे विच एक कथनी भी हैगी है कि जेकर तुसीं पंजाब दे विच आए हो ते मक्की दी रोटी ते सरसों दा साग खादा या नहीं खादा हैगा, तुसीं पंजाब दे लोकां नूं जलंधर दे लोकां नूं मक्की दी रोटी सरसों दा साग खिला रहे हो तुसीं प्रॉपर, ते 35 साल तो खिला रहे हैगे हो। अच्छा मैनूं ये जरूर दसो की रेट हैगा तुहाडे साग दा, किलो लैके जाओ। मेरे साडा कोई रेट ही नहीं साग दा, साडा कोई रेट नहीं, साडे गाहक जिद्दां कहिंदे असीं कहिंदे तुहाडी दुकान आ। 13-13 बाबे नानक दीआं पुत बहुत बरकत उस वाहिगुरु ने दी आ, जिहड़ा भी कही जावे ना है नहीं रब दे दित्तिआं भी रोई जावे, उत्थे फिर है नहीं तो फिर है नहीं रहिंदी आ। असीं कहिंदे बाबे नानक दीआं 13-13 ही आ। अज मैनूं 20 दिन हो गए पुत, पहलों सराध सीगे हुण नराते मां दे आ, 20 दिन हो गए मैं एक पैसा वाधू नहीं कमाया, पर फिर भी मैं कोलों दिहाड़ी दे रही अपने भइआं नूं, बस लोग सेवा ही कर रही हैं जिद्दां मेरे गाह कहिंदे उद्दां मैं कहिंदी कोई गल नहीं 13-13 मेरा मालक मैनूं जरूर दऊगा, मैनूं उत्ते भरोसा आ, वह अज नहीं तो कल बेटे जरूर सुनदा आ, जरूर दऊगा पुत। वह पहला तुसीं इह साग दी क्वालिटी अते क्वांटिटी जरूर चैक करो इस जगह दे उत्ते। सवेरे जिहड़ा हैगा है वह सवेर तो साग शुरू हो जाता है तो शाम तक साग जिहड़े ने बेचते हैं, 3-4 क्वांटल साग पूरा आउंदा है, तो ये शाम वेले जेकर तुसीं आओगे तो तुहानूं थोड़ा भी नहीं लभेगा। अच्छा तुसीं किन्ने बजे इत्थे आ जांदे हो? हाँ 7 बजे, 7 तो 7 7 सवेरे 7 बजे आ जाते तो शाम 7 बजे तुसीं जाओ। हाँ जी 7 उपर टाइम हो जाता, मैं फगवाड़े तो आउंदी हाँ, भुल्लारा ही पिंड आ मेरा, बहुत वधिया मेरा सहुरा पिंड आ जी, मैं जिनी सिफत करा मेरे पिंड की सहुरे पिंड की बहुत ज्यादा, बहुत मेरे सहुरे चंगे आ जी। मतलब तुसी, अच्छा तुसी 7 बजे 6 बजे तुसी तुरदे होंगे फगवाड़े तो, ते फगवाड़े तो इत्थे आके 7 बजे तुसी जिहड़ा है अड्डा लगाउंदे हो। अच्छा ये साग तुहानू कित्थों मुहैया हुंदा है? उन्नी जट्टां कोलों आई, जट्टां कोलों गां खरीदते हैं पुत। हाँ जी साडी जमीन तो है नहीं, असी गां जट सानू फोन कर दिंदे माल तैयार हो गया, असी गड्डी लेके जाईदा उत्थों चक लियाईदा, सानू लगे भा देंदे आ, राजी रहन मेरे किसान भरा, मेरे किसान भरावां नू मेरियां लख लख वधाइयां, नवरात्रे मां दे नरात्यां दीआं राजी खुशी रहन, चढ़दी कला रखे बाबा नानक इहनां दी कमाई च बरकत पावे, ये साग बीजदे रहन तां असीं वेचदे रहीए। बिल्कुल बड़ा ही वधिया गल है तुहाडी। तुसीं अच्छा तुहाडा एक मैं एक खास गल तुहाडी मैं बड़ी नोटिस कीती है, तुसीं हमेशा हसमुख रहिंदे हो, हसदे रहिंदे हो, तुसीं शुगर दे मरीज हो फिर भी तुहाडे मूंह ते समाइल रहिंदी है, ये समाइल दा राज की है? समाइल दा राज आ बस भरोसा उस वाहिगुरु ते, जो करदा चंगा ही करदा आ। धी चली गई जवान मेरी 18-19 सालां दी, पुत चला गया 19 सालां दा जवान पूरा हो गया, जानी सारा परिवार चला गया जी मेरा, मैं फिर भी खुश हाँ, मैं कहिंदी जो वाहिगुरु कीता चंगा ही कीता आ, वो जो करता चंगा करता बस, वो वाहिगुरु कभी किसी ना माड़ा नहीं करता पुत, उन्हें कोई ना कोई मेरा वसीला किया, हाँ मैनू साग दिता है, मेरे किसान भरा साग बीजते हैं, मैं बेचती हाँ अपना रोटी पानी चला रही। लोग जो आते हैं तुहाडे कोल किहो जी डिमांड लैके आते हैं तुहाडे? बस साढ़े को उन्होंने भरोसा ही है जी, साढ़े से कहेंगे माता जी साग दे दौ। हाँ जी गाहक बहुत वधिया, जलंधर शहर हर गल विच अगे आ, जलंधर शहर दान पुन करन च अगे, हाँ जी रब नूं मन्नण सब तो अगे, सारियां गल्लां विच जलंधर शहर सोने दी चिड़ी, वसदा रवे मेरा जलंधर शहर। शुक्रिया तां ओली बीबी ने जिन्हां दा इस थां दे उत्ते, जेकर तुसी जलंधर दे विच आए हो पंजाब दे विच आए हो ते तुसी मक्की दी रोटी ते सरसों दा साग खाणा चाहुंदे हो ते सरसों दा साग इस जलंधर दे वाल्मीकि गेट दे उत्ते आओ, उस जगह दे उत्ते आके बीबी भोली साग वाली पुछ लियो, तो जो तुसी ये पुछोगे उन्होंने तुहानू हाथ फड़ के इस जगह दे उत्ते भेज देना है, तो इत्थों तुसी साग लो अते मक्की दी रोटी दे नाल सरसों दे साग जिहड़ा है वह खाओ अते आनंद माणो। उम्मीद करते हैं तुहानू तस्वीर चंगी लग रही होगी, तो एक इन्हां दी प्रथा बड़ी अच्छी है कि पीढ़ी दर पीढ़ी ये काम कर रहे हैं, पहला इन्हां दी माता काम करते रहे हुण ये आप काम करते हैं, तो अगे इन्हां दी जिहड़ी है वह बेटी भी काम कर रही हैगी है, तो आने वाले समय के होर भी ये कह रहे हैं कि मेरी नाल दी पीढ़ी जिहड़ी है वह काम करती रहेगी, क्योंकि इन्हां नूं इन्हां दे माता ने कहा सीगा कि बेटा ये मेरा साग दा जिहड़ा हैगा ये जगह है, इस जगह दे उत्ते जिवें मैं साग बेच के परिवार पाल लिया है उंज तू भी अपना परिवार
जरूर पाल एक बार जरूर गल असीं मैडम नाल करांगे। मैम मैं तुहानूं तुहाडे माता जी ने कहा सीगा कि इस थां दे उत्ते मैं पहला साग बेचदी सी, साग बेच के परिवार पालदी सीगी, ते तुसीं पालो। हाँ जी, ये मेरे माता जी मरण लगे गए गए जी। एक मेरी माँ का दरबार है नंगल पिंड धोगड़ी रोड से, बाबा गुलाब शाह पीर का दरबार आ। हाँ जी, उत्थे भी कह गए आ, मेरे भरावानू भी कह गए आ, मैनू भी कह गए आ। असी अज भी मेरी माँ के बोल ने जेरे तरो ताजा ने, ओदी आवाज मेरे अज भी कन्ना च गूंजदी आ कि भोली मेरा दरबार ते मेरा अड्डा कायम रखियो। हाँ, मैं असी अपनी माँ नू मरन नहीं देना। मेरे भरा भी चादर चढ़ाउंदे, झंडा चढ़ाउंदे, बाबा जी नू मनदे आ, असी मनदे, ओह की मनदे, सारा पिंड मनदा जी। मेला बड़े धूमधाम नाल हुंदा, 10वें महीने 10 तरीक बाबा गुलाब शाह पीर का मेला धोगड़ी रोड जलंधर। शुक्रिया जी, तुसीं समां दित्ता तां तुहानूं तस्वीर किहो जी लग रही है उस बारे जरूर सानूं दस्सियो कमेंट सैशन दे विच। इह स्टोरी तुहाडे डिमांड दे उत्ते असीं कीती है क्योंकि लोग जेकर जलंधर दे विच आउंदे आ, पंजाब दे विच आउंदे जदों तां ओह कहिंदे ने कि सरसों का साग ते मक्की दी रोटी खानी है, तां सरसों का साग तुसीं इस जगह दे उत्ते लै जाओ। मैम कह रहे कुछ गा के भी सुनाओगे, की गा के सुनाउणा चाहुंदे हो? मैं सुनाऊंगी जलंधर शहर नूं, तूं मन जाना मन दिल तारा, असी तेनूं रब मन्निया, दस होर केड़ा रब दा दुबारा, असी तेनूं रब मन्निया। बड़ी नाइस लाइनां ने तुहाडियां, तां बिल्कुल खास तस्वीरां तुहाडे तक सांझियां कीतियां ने। उम्मीद करते हैं तस्वीरां तुहानूं चंगीयां लग रहियां होणगीयां, तस्वीरां चंगीयां लग रहियां ने। वध तों वध इन्हां वीडियो दे उत्ते कमेंट करो अते वध तों वध इस वीडियो नूं शेयर करो। कैमरा पर्सन पंकज दे नाल राज गुप्ता, जलंधर।